सो हे गाइस व्हाट्सअप। सो दिस इज़ तेज टॉक। सो ये जो गाड़ी है ये है अल्ट्रॉज प्योर मॉडल जो 2025 में जस्ट लॉन्च हुई है और आज हम इसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं। ये इसका कुछ ओवरव्यू है, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे कर्व्स और बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है। तो कुछ इस प्रकार इसकी फ्लिप की है जो कि अनलॉक होती है, इसके ORVM ऑटोमेटिक अनफोल्ड हो जाते हैं और फ्लश डोर हैंडल्स पता ही होगा। तो इसमें बैठ के हम अब साउंड, तो अभी मैं स्टार्ट करने वाला हूँ साउंड। तो ये कुछ तो एपिक ट्रैवल करके सो इस प्रकार कुछ थे साउंड। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। मेक श्योर यू हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब दिस चैनल फॉर मोर वीडियोज़।